नमस्कार साथियों। और ये आपको बता दें 15 मिनट लग जाएगी इसमें वीडियो में। और जो टेस्ट था, मैंने कहा था कि टेस्ट आज आपका लेंगे, और ये मैं वीडियो बना दी है। और इसमें 30% हैं। 30 में से आपको 15 क्वालिफाई करने हैं, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। और मैंने सीरियल नंबर डाल दिया क्वेश्चन का भी और आंसर का भी। आप क्या करना है, पेन कॉपी उठाइए अपनी और वहाँ पे लिखिए पहले का क्या आपने लिखा है। साथ में कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो आप, साथ में वहाँ पर एक एक क्वेश्चन रोक के आप देख सकते हो अगर देखना चाहते हो। हालांकि आपको बता दो, आपने वीडियो को नहीं रोकना है। आप जो 15 मिनट का वीडियो है, इसको 15 मिनट में ही आपने क्लियर कर देना है सभी क्वेश्चन को। ठीक है, भले ही पहला क्वेश्चन में मैं टाइम ज़्यादा लगा रहा हूँ, लेकिन आगे मैं एक क्वेश्चन में 15 सेकंड से ज़्यादा ही नहीं लगाऊंगा। ये बात आप नोट कर लीजिएगा। हाँ, पहला पर्सन है, जब पहला लिखना है, फिर आपने साइड में डैश मार के एक लिखोगे, दो लिखो, जो आंसर आप लिखोगे वो डाल देना है। नकल किसी ने करनी नहीं है। बस फिर एग्जाम होने के बाद आपको मैं बताऊंगा इसका क्या क्या उत्तर आता है। वीडियो को पूरा देखना है। मैं वीडियो के अंत में बता दूंगा आपको सब कुछ, क्या क्या आंसर आते हैं। तो पेन कॉपी उठाइए और अपना जैसे लिख देना एक क्वेश्चन, यानी कि एक डैश में जो आंसर आता है एक दो वो लिखते रहना। फिर दो क्वेश्चन नंबर दो क्या उत्तर आता है, एक दो तीन वो आपने लिखना है। ठीक है, फिर लास्ट में उसको मैच कर लेना, मैं बताऊंगा जिस तरीके से। तो ये जो आज के क्वेश्चन है, इनमें वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में आते रहेंगे और आगे भी आएंगे। भले ही आप इनको बोलो सर इजी है, लेकिन जो 30 क्वेश्चन इतने मायने रखते हैं, 30 में से 15 भी आ सकते हैं किसी के, और 30 में से 20 भी आ सकते हैं। ये हालांकि 5-7 नंबर इस वीडियो से कहीं नहीं गए आपके, ये बात आप नोट कर लीजिए। पहला प्रश्न है INT। मैं अब की बार हिंदी में डिटेल नहीं बताऊंगा, इंग्लिश बोलूंगा। जिस भाई के समझ में आए तो वो ऐसे करो, जिस पे तुक्का लगा तुक्का लगाओ, लेकिन सच्चाई बाद में बतानी है कमेंट के अंदर इस वीडियो को देखने के बाद। ठीक है, जितने आपके नंबर आएंगे कमेंट बॉक्स में बताना है। फर्स्ट क्वेश्चन, INT ब्रैकेट -67 76.1 ब्रैकेट बंद रिटर्न्स। चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है -67, दूसरा है -68, तीसरा है 67 -67। सॉरी, ये आपको बता दें, ये एक प्लस है। ये प्लस मान लीजिए, 3 वाला प्लस है। ठीक है, इसको प्लस मान सकते हैं आप। +67 और लास्ट में है +68। अगला है नेक्स्ट क्वेश्चन, द सेल हाइट ऑफ एक्सेल शीट। ऑप्शन 1 25 पिक्सल, ऑप्शन 2 17 पिक्सल, और ऑप्शन 3 15 पिक्सल, और 4 है 20 पिक्सल। नेक्स्ट क्वेश्चन, एल केस ब्रैकेट इन्वर्टेड कॉमा लोअर केस विल रिटर्न्स। इसका आंसर आएगा लोअर केसेस 2 लोअर केस 3 लोअर केस 4 लोअर केस। यानी कि कौन सा इनमें से बात बनती है, कौन सा सही में से माना जाएगा। हालांकि आपको बता दें, अब ध्यान आपने देना है, छोटी छोटी गलती आपने पकड़नी है। नेक्स्ट, इन एक्सेल द इंटरेक्शन ऑफ ए रो एंड कॉलम इज कॉल्ड। आंसर 1 आएगा स्क्वायर, 2 सेल, 3 क्यूबिकल, जो भी है CUBICLE जो भी है, और 4th वर्कशीट। नेक्स्ट, द टोटल साइज ऑफ एक्सेल वर्कशीट इज। उत्तर देखिए, टोटल ऑफ 156 कॉलम एंड 8192 रो। नंबर 2 आंसर है टोटल ऑफ 256 कॉलम एंड 6536 रो। और 3 है टोटल ऑफ 356 कॉलम एंड 8192 रो। 4th है टोटल ऑफ 255 कॉलम एंड 6536 रो। नेक्स्ट, कलेक्शन ऑफ वर्कशीट इज कॉल्ड। आंसर देखिए, एक्सेल शीट। नंबर 2 वर्कबुक। नंबर 3 एक्सेल वर्कशीट। नंबर 4 नन ऑफ दीज। नेक्स्ट, एक कनेक्शन फ्रॉम द करंट डॉक्यूमेंट टू अनदर डॉक्यूमेंट और टू ए डॉक्यूमेंट ऑन द वर्ल्ड वाइड वेब। आगे देखिए, ऑप्शन है, फर्स्ट ऑप्शन है हाइपर टेक्स्ट लिंक, सेकंड ऑप्शन है HTML 3 आइकन, और 4th है इंटरनेट।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्लोज बटन। क्लोज बटन देखिए, फर्स्ट आंसर है implies of the small button with an X on it. Second है is located at the right end of the title bar of the most windows. 3 है when clicked we close the dialog box, documents or program displayed in the window. Fourth है all of the above. Next question है the position of being disconnected from a network. फर्स्ट है इनलाइन, सेकंड है ऑफलाइन, थर्ड है ऑनलाइन, फोर्थ है एटलाइन। नेक्स्ट, पीओपी स्टैंड फॉर, आंसर प्री ऑफिस प्रोटोकॉल, प्री ऑफिस प्रोटोकॉल, थर्ड है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल और फोर्थ है पार्ट ऑफिस प्रोटोकॉल। नेक्स्ट 11 है, क्वेश्चन नंबर 11, ई कॉमर्स स्टैंड फॉर। क्वेश्चन 1 आएगा, ऑप्शन छांट रहे हैं, 4 ऑप्शन है। पहला है ई कॉमर्स स्टैंड फॉर, सेकंड है इंजीनियरिंग कॉमर्स, और थर्ड है इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स, और फोर्थ आंसर है इंग्लिश कॉमर्स। जो आपको सही लगता है नीचे कमेंट बॉक्स में डालिए। जैसे 11वां क्वेश्चन है 11-1, 11-2 जो आंसर आया आपका, ठीक है। नेक्स्ट है यूआरएल स्टैंड फॉर, आंसर देखिए यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर्स, नंबर 2 है आइडेंटिफाइड रिसोर्स लोकेटर, और नंबर 3 है यूजर रिसोर्स लोकेटर्स, और नंबर 4 है यूजनेट रिसोर्स लोकेटर। 13वां क्वेश्चन है HTML स्टैंड फॉर, आंसर आएगा हाइपर टर्मिनल मार्कअप लैंग्वेज, सेकंड है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, थर्ड है हाइपर टेक्स्ट मेड लैंग्वेज, और फोर्थ है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। नेक्स्ट, FTP स्टैंड फॉर, 14वां क्वेश्चन है, पहला आंसर आएगा फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, सेकंड है फाइल प्रोटोकॉल, थर्ड है फाइल टॉप प्रोटोकॉल, फोर्थ है फाइल टेबल प्रोटोकॉल। अगला क्वेश्चन है 15वां, ए मेजर नेटवर्क कनेक्शन दैट कैरीज द प्राइमरी नेटवर्क ट्रैफिक, आंसर राइट हैंड, नंबर 2 ब्रेन, नंबर 3 बैकबोन, नंबर 4 नर्व, नर्व जो भी है NERVE, ठीक है। नेक्स्ट, द वर्ड वार फीचर, आंसर 1 है ऑटोमेटिकली मूव टेक्स्ट टू द नेक्स्ट लाइन व्हेन नेसेसरी, नंबर 2 है appears at bottom of the document, नंबर 3 है allow you to type our text, नंबर 4 है none of the above। नेक्स्ट, a device used to bring information into a computer is, फर्स्ट आएगा ALU, सेकंड है कंट्रोल यूनिट, थर्ड है इनपुट डिवाइस, और फोर्थ है आउटपुट डिवाइस। नेक्स्ट, व्हाट डज द ऑपरेटर मीन, पहला आएगा ग्रेटर देन, सेकंड है ग्रेटर देन एंड इक्वल टू, थर्ड है ग्रेटर देन और इक्वल टू, फोर्थ है नन ऑफ द अबव। नेक्स्ट 19वां क्वेश्चन आ गया है, और LEN ब्रैकेट थ्रू इन्वर्टेड 100 HUNDRE 100 ब्रैकेट इन्वर्टेड कॉमा बंद ब्रैकेट बंद रिटर्न, आंसर आएगा 100, आंसर आएगा 9, आंसर आएगा 7, आंसर आएगा नन ऑफ द अबव। क्वेश्चन नंबर 20 पे आ गए हैं, एन HTML document that can be browsed and edited, आंसर 1 नोट पेज, नंबर 2 वर्ड पेज, नंबर 3 वेब पेज, नंबर 4 कॉपी पेज। जो आंसर हो आप देख लीजिए। अगला क्वेश्चन आ चुका है, व्हाट इज द शॉर्टकट की टू सेंटर एलिगन द सिलेक्टेड टेक्स्ट, आंसर देखिए, पहला आंसर है कंट्रोल+C,
नेक्स्ट है कंट्रोल प्लस एफ, और थर्ड है कंट्रोल प्लस ई, और फोर्थ है नन ऑफ द एबव, नन ऑफ एबव इनमें से कोई नहीं। तो जो आपको सही लगे वही आपको बता देना है, इससे पता चल जाएगा कि आपने याद किया है या नहीं किया है। अगला है वर्ड लेंथ ऑफ ए पर्सनल कंप्यूटर इज, आंसर देखिए 4 बाइट्स, नंबर 4 16 बिट्स, नंबर 3 8 बिट्स, नंबर 4 बिट 64 बिट। जो लेंथ है पर्सनल कंप्यूटर की वो कितनी है वर्ड लेंथ, तो ये आपने बता देना है। गलती कर दी मैंने, हिंदी में बता दिया, नहीं बताना था। अगला क्वेश्चन है विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन आउटपुट डिवाइस। फर्स्ट आंसर आएगा स्कैनर, सेकंड आंसर है प्रिंटर, और थर्ड आंसर है फ्लैट स्क्रीन, और फोर्थ है नन ऑफ दीज। नेक्स्ट a terminal emulation protocol that enables to log in remotely to other computers on the internet using a command line interface। आंसर देखिए पहला ARPANET, ERNET, ExtraNet, Telnet। नेक्स्ट 25 question, the combination of the column, letter and row number for a cell in an Excel worksheet is called। पहला है सेल क्रॉस, दूसरा है सेल आइडेंटिफिकेशन नंबर, तीसरा है सेल रेफरेंस, और चौथा उत्तर है सेल आइडेंटिटी। 26वां क्वेश्चन है ट्रांसफरिंग ए फाइल फ्रॉम ए होस्ट कंप्यूटर टू योर कंप्यूटर। फर्स्ट है सेविंग, सेटिंग, सेंडिंग, और थर्ड आएगा डाउनलोडिंग, और फोर्थ है ऑल ऑफ दीज। नेक्स्ट 27वां क्वेश्चन है query prompts the users for the criteria on which data will be retrieved। फर्स्ट आएगा select, नंबर 2 SQL, नंबर 3 पैरामीटर, नंबर 4 एक्शन। क्वेश्चन 28वां है और ऑनलाइन डिस्कशन विद पीपल ऑल ओवर द वर्ल्ड ऑन डिफरेंट टॉपिक। फर्स्ट कॉलिंग, सेकंड राइटिंग, थर्ड चैटिंग, और फोर्थ है स्पीकिंग। नेक्स्ट ए ड्रॉप डाउन लिस्ट बॉक्स, ऑप्शन 4 दिए गए हैं। पहला है इज ए कंपैक्ट वे टू प्रेजेंट ए लिस्ट ऑफ ऑप्शंस इन ए डायलॉग बॉक्स। नंबर 2 है डिस्प्लेज ए single selected icon but clicking button at the right end of the box a list to appear। Number 3 all of these। Number 4 can be scrolled through the list and selection of an item can be done by clicking on it। और इस वीडियो का आखिरी और 30वां क्वेश्चन है, ये 14 मिनट में कंप्लीट हो गए हैं हमारे। द टर्म गीगाबाइट रेफर्स टू, क्वेश्चन आएगा पहला 1024 बाइट्स, और नंबर 2 है 1024 किलोबाइट, नंबर 3 है 1024 मेगाबाइट, नंबर 4 है 1024 गीगाबाइट। तो प्रिय साथियों, आशा करता हूँ सभी ने ठीक ढंग से किया होगा, नकल नहीं मारी है, और कमेंट में जवाब किया होगा, डायरी में भी आपने लिखा होगा। और अब आपको मैं बताऊँ उसके जो आंसर आते हैं सही करेक्ट आंसर, ये देखिए आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं एक मोबाइल में, या आप इसका नोटबुक में लिख लीजिए कि पहले का ये दूसरे का ये, फिर वीडियो में चला कर हम मिला सकते हैं। हालांकि इन क्वेश्चन का मैं एक वीडियो भी बनाऊंगा जहां पे आपको डायरेक्ट आंसर बताऊंगा, वो बताऊंगा जब हमारा सिलेबस कवर हो जाएगा। उसके बाद किसके कितने नंबर बने टोटल कमेंट बॉक्स में डाल सकते हो। और अब इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक PDF फाइल है, वो मैंने डाली है, उसको आपने टाइप करना है, जैसे भी हो सकता है, कैसे भी हेल्प लीजिए, या तो आप किसी पेज पर लिख लीजिए उसको, अगर आपके पास प्रिंटर नहीं, अगर आपके पास प्रिंटर है तो उसको निकाल के उसको टाइप करना है। और कल फिर जैसे मैं पूछूंगा या इस वीडियो कमेंट में आप लिख देना कि सर मेरे इतने वर्ड हुए, इतनी मेरी गलती आई, और 5 मिनट का टाइम। किसी ने गड़बड़ नहीं करने, क्योंकि ये जो टेस्ट है ये आपके लिए हैं, आपकी जो मेहनत है, भले ही आप फेल हो जाओ लेकिन सच्चाई बताना है, ताकि उस तरीके से मैं आपकी तैयारी करा सकूँ कि आपकी कमी कहाँ पर रही है। ऐसी टाइपिंग टेस्ट में कितने वर्ड किए हैं, क्या रहा आपका, मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है PDF फाइल का, डाउनलोड कर लीजिए अभी, या खोलोगे टेलीग्राम में भी डाल दूंगा मैं कुछ देर बाद।
तो वहाँ टेलीग्राम में आपको मिल जाएगी। और आपको हमारा ये टेस्ट कैसा लगा, कैसा अनुभव फील कर रहे हैं आप ये टेस्ट देखने के बाद, मुझे ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें।